अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको Vivo V15 की फुल स्पेसिफिकेशन उसके प्राइस के बारे में बताऊँगा। जी हाँ दोस्तों, तो मुकम्मल तफसील मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर नेटवर्क की बात की जाए तो इसमें 5G रखी गई है। उसके बाद अगर इसकी वेट की बात की जाए तो इसका वेट जो है वो 176 ग्राम है। इसके बाद अगर इसके साइज़ की बात की जाए तो इसका साइज़ 6.4 इंच का है। उसके बाद अगर इसके सीपीयू की बात की जाए, इसमें ऑक्टा कोर का सीपीयू रखा गया है। इसके बाद अगर इसकी मेमोरी की बात की जाए तो मेमोरी के हवाले से दो मोबाइल आपको मिलेंगे, एक 6 GB रैम में और 128 GB मेमोरी में, और दूसरा 8 GB रैम में 128 GB मेमोरी में। और इसके बाद इसमें जो है वो ट्रिपल कैमरे मौजूद हैं। जो मेन कैमरा है वो 64 मेगापिक्सल का है, और इसके बाद जो अल्ट्रा वाइड है वो 8 मेगापिक्सल का है, और इसके बाद जो मैक्रो है वो 2 मेगापिक्सल का है। उसके बाद अगर फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो वो 16 मेगापिक्सल का है। उसके बाद अगर सेंसर की बात की जाए तो इसमें फिंगरप्रिंट मौजूद है। और इसके बाद इसकी बैटरी की बात की जाए तो इसमें 4300 mAh की बैटरी रखी गई है, और इसमें फास्ट चार्जिंग मौजूद है। ये 18 मिनट में आपकी जो है वो हाफ बैटरी को चार्ज कर देगा। उसके बाद ये 47 मिनट में पूरे 100% चार्जिंग कर देगा। उसके बाद अगर कलर की बात की जाए तो इसमें सिल्वर, ब्लू और येलो कलर में मौजूद है। उसके बाद अगर प्राइस की बात की जाए तो इसकी प्राइस जो है वो 37,000 बनती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद होगी। तो दुआ में याद रखना। खुदा हाफिज़।